दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले। मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा हूं। छाती की बीमारी है दमा, अस्थमा, ब्रोंकियल अस्थमा। इसकी दवा क्या है अपने घर में? एक तो दवा है दालचीनी, जो थोड़ी देर पहले मैं बता रहा था, गर्म पानी के साथ। थोड़े पैसे हैं तो शहद मिला के खाना, आधा चम्मच दालचीनी, आधा चम्मच शहद, दोनों मिला के गर्म पानी, ब्रोंकियल अस्थमा। और एक दूसरी बिल्कुल मुफ्त की दवा बताता हूं, गाय मूत्र पे आधा कप, तो दमा बिल्कुल ठीक होगा। दमा भी ठीक होगा, अस्थमा भी ठीक होगा, ब्रोंकियल अस्थमा भी ठीक होगा। और ट्यूबरकुलोसिस, गाय गर्भवती है उसका मूत्र नहीं पिएगा कभी भी। जो गाय मां नहीं बनी उसका मूत्र सबसे अच्छा है। कुमारी गाय, बछड़ी, तो दमा अस्थमा ठीक करता है, टीबी ठीक करता है। अगर आप टीबी के लिए अंग्रेजी दवा खाओगे तो 9 महीने लगते हैं ठीक होने, लेकिन गोमूत्र पियोगे तो 3 महीने में ही टीबी ठीक हो जाएगा। और मैंने इसके बहुत परीक्षण देखे हैं करके कि किसी को अंग्रेजी दवा हम देते हैं टीबी ठीक होने के लिए, तो उसकी टीबी बार बार होती है। थोड़े दिन ठीक रहता है, फिर दोबारा हो जाती है, फिर ठीक रहता है, फिर हो जाता है। लेकिन जिसने गोमूत्र पी लिया उसको टीबी दोबारा कभी नहीं होती। इसलिए टीबी बहुत अच्छे से गोमूत्र से ठीक हो जाती है। दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।